इमरान हाफिज़। ये शीशा था, इसके अंदर होल कर दिए, ठीक है। होल करके इसको इसके साथ एडजस्ट कर दिया। और ARJ45 है, इंटरनेट के लिए, पावर के लिए होगी। ये आउटपुट है 12 वोल्ट और ये एक्सेस कंट्रोल डोर लॉक के लिए। डोर हमने वहाँ पे लगाया, ज़रा डोर देखो, वो हमने एडजस्ट कर दिया डोर। ये इलेक्ट्रिक बोल्ट लॉक है, ठीक है। अभी कनेक्शन नहीं किया इसका। अच्छा, लॉक की जो NC है और कॉमन है, ये हम लॉक ऊपर लॉक के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें बटन और ग्राउंड जो है वो हम अंदर से बाहर आने के लिए, एग्ज़िट के लिए यूज़ करते हैं। और अभी देखते हैं इसको। यस है, अगर चलानी हो चला लो, नहीं चलानी नहीं। वो मंथली जो है ना डाटा इसका लेना पड़ता है ना ले तो। इसके अंदर सेव हो आ रहा था, लेकिन मेन मकसद उनका अटेंडेंस लेना भी है ना लॉक के साथ साथ। अच्छा, मिसाल के तौर पर जो फिंगर लगाएगा उसका हाँ, उसका कौन आया, कितने बजे आया, कितने बजे गया, वो सारी जो अटेंडेंस सिस्टम है। वो जो लॉक के लिए इसलिए तो 2 पावरें यूज़ की हैं, ताकि ये कभी ना भी यूज़ करना चाहे ना एक्सेस कंट्रोल, तो सोलन तो तौर पर यही होना चाहिए कि खुला ही लॉक तभी चाहिए जी, लेकिन इन्होंने करना नहीं है। ओके। चलिए, ये लॉक की NC है और ये कॉमन है, ठीक है। ये जो रेड है हम इसको आपस में जॉइन कर देंगे, ठीक है। ये उसके लिए बटन के लिए, ये बटन के लिए यूज़ किया। इंटरनेट के लिए टेम्परेरी तौर पे लगाइए, जो इन लैपटॉप यूँ ही होता है तो फिर उसके साथ हम इसको कॉन्फ़िगर कर देंगे। बटन, अच्छा ये पुश बटन आ गया। इनको टेक कर दें, तभी शॉप में इसको पावर दी, बटन ऑन है, देखना लॉक लगे, वो चेक करना। उसके हिसाब से, ठीक है। और ये एक NC की जा रही है, ये NC की जा रही है और ये कॉमन की जा रही है।
वाली ब्रेक करते हैं हम इस तरह की, इस शेप की है, ये लाजमी होनी चाहिए, इसके बगैर ये वर्क नहीं करेगा। इसलिए ये आप मैनुअल दूसरा कुछ भी इससे ले नहीं होगा। टेप भी लेता था। ठीक है, ये देखिए जब गेट के सामने आएगा तो फिर वर्क करेगा। इसी तरह की सेम हमने इधर एडजस्ट कर दिया। ठीक है, ये वाला ये लॉक ओके जी, वर्किंग कंडीशन में। ठीक है, 10 मिनट इसका टाइम है। ओके, लॉक हो गया। फिर इसे पुश करेंगे।